जी व्यूअर्स अब मैं आपको इसके अंदर से सेटिंग समझा देता हूँ रिसीवर की कि किस तरह से आपने इसको करना है आगे कनेक्शन आपने मेन्यू में जाना है या इंस्टॉलेशन में गए और एंटीनर सेटिंग में और यहाँ से आपने देखना है जिस तरह आप ऊपर एल एन बीज को लगा कर आए हैं जिस तरतीब से बिल्कुल उसी तरतीस तरतीब से आपने ये डाइजेक्ट टाइप यानी जहाँ पर आप चार पॉइंट वाला लगाते थे वहाँ पर जहाँ पर ये आठ वाला या सोलह वाला लगता है इनको नहीं आपने छेड़ना जहाँ पर चार वाला था बिल्कुल उसी तरह से अब ये चार नंबर पे है पाक साइड इसको मैं बदलूँगा तो इसके सिग्नल गायब हो जाएंगे ये चूंकि चार पे है तो चार पे आएंगे अगली सैटेलाइट देखते हैं ये एटी एट को देख लें ये भी चार पे है इस वक्त ये दूसरे डायजेक्ट स्विच पे है दोनों अलग अलग डायजेक्ट स्विच पे हैं इसलिए ये चार चार पे है ठीक है इससे अगली सैटेलाइट टाटा एच तो ये देखे ये एक नंबर पे है यानी जिस तरह से आप ऊपर लगा कर आए हैं कनेक्शन बिल्कुल उसी तरह आपने यहाँ पर नंबर वाइज वो लगा देने हैं दोनों डायरेक्ट स्विच के एक एक सेटेलाइट मैं आपको चेक करवा देता हूँ ये पार्क साइड पर पहले जाते हैं ये हमारी पार्क सेट हो गई ये आप देखें ये इस टाइम ऑन है ये सारे इस वक्त ऑन है टोटल जितने चैनल हैं ये सारे चल रहे हैं ठीक है एक हो गई अगली को हम चेक करते हैं सेटेलाइट को अगली कौन सी सेटेलाइट है हमारी एप स्टार छिहत्तर को चेक करते हैं ये देखें ये भी हमारी जिस वक्त हमने ये मैंने आपको बताया था कि आपने अगर करंट नहीं देना बारह वोल्ट अडाप्टर का तो चार उस पर चलेंगी एक डाइजेक पे और चार बारह वोल्ट वाले पे चलेंगी ये भी जिसपे बारह वोल्ट नहीं देना ऑफ होगा बारह वोल्ट ये उस पर चल रही है दो हमारी सेटेलाइट्स हो गई अब जो तीसरी है या सैट फिफ्टी वो चेक कर लेते हैं ये देखें वतन वाली आखिरी जो थी वो थी जी बिल्कुल एयरटेल थी ये देखिए एयरटेल के सिग्नल भी आपके सामने हैं नेट की वजह से शायद चैनल नहीं चल पड़ा ठीक है थीक? ये एयरटेल चार मारी इस पर हो गई तो अब मैं आपको दूसरी चार चेक करवाता हूँ वो ये मैनुअली इधर से करंट देना पड़ेगा ये बटन दबा दें आप ये देखिए अब ये ऑफ हो जाएंगे इनके सिग्नल चले गए मैं आपको चेक करवा देता हूं इनके सिग्नल अब नहीं होंगे क्योंकि हमने 12 वोल्ट का करंट दे दिया है तो वो पॉइंट दूसरे पे चला गया है ये देखें इसके चले गए हैं अब मैं आपको दूसरी सेटेलाइट बकिया दिखा देता हूं ये हम दूसरी सेटेलाइट्स पे जाते हैं अब बारह वोल्ट पे भी हमारी चार ही चलेंगी चार मैं आपको चेक करवा सकता हूं एक उनमें से ये है टाटा स्काई ये शायद एक नंबर पे है ये देखें टाटा स्काई हो गई वो दूसरी थी वीडियो कौन ये वतन एच डी यहाँ पर चल रहा है एक ही चैनल मैंने रखा हुआ है सिर्फ इसका ये देखें ये वीडियो कौन 88 डिग्री पे बारह पाँच इक्यावन हरीजेंटल पाँच हज़ार इस पर यह चल रहा है ठीक है अब अगली सैटेलाइट आपको मैं चेक करवा देता हूँ दो हो गई हमारी ना ये नाइन्टी फाइव रह गई है इसको आपको चेक करवा देता हूँ ये देखें ये भी सारी इस वक्त चल रही है तो इस तरह से यानी आपको बार बार वो ऊपर से वायर्स नहीं खोलनी पड़ेंगी आपने सिर्फ़ ये बटन दबाना है और उसके बटन के दबाने से आपकी सेटेलाइट्स जो हैं वो ऑन ऑफ होती रहेंगी अब मैं आपको बंद करके दिखाता हूँ जो ही हम इधर से पावर ऑफ करेंगे या राइट कारनर पर देखें तो ये ख़त्म हो गए इसके सिग्नल अब ये दूसरी सेटेलाइट्स हमारी जो पहले थी वो दोबारा से एक्टिव हो चुकी होंगी ये फिफ्टी टू वाली ये ये चेक कर लें आप ये चल गई होगी क्योंकि ये ऑफ पे थी ये देख असल में ये है जो जिस तरह से ये ऑप्शन होती थी आपको याद होगा एकोल बीस बीस में या बीस तीस में बारह वोल्ट की ऑप्शन होती थी उसमें कि वो अंदर से इंस्टॉलेशन में से ऑन और ऑफ हो जाता था और वहीं से ये ऑटोमेटिकली खुद स्विचिंग करता था लेकिन इस रिसीवर में ये ऑप्शन नहीं है इसलिए ये मैनुअली करना पड़ा तो लेकिन ये सिस्टम चल गया है तो वो दोस्त जो कहते थे जी दो डायरेक्ट स्विच पे आप एट भी नहीं चला सकते उनके सामने चला कर दिखा दिया ये यूनिक वीडियो है सिर्फ आपसे लास्ट पे ये रिक्वेस्ट है हम्बल रिक्वेस्ट के चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें वीडियो को लाइक भी करें शेयर भी करें ताकि मजीद वीडियोज़ आप देख सकें